Hello everyone, so welcome back to my class Parts of Wisdom. So today we are going to study the last part of conditional sentences, that is condition number 3, part 4, condition of repentance. So let's quickly start our class. And yes, of course, if you have not studied previous 3 parts, so I would like to request you, just pause the video and go to my playlist and try to study first those parts. Then come back to study from here, because this part will not be clear to you unless you study those parts. Okay, so let's start our class. Condition 3, condition of repentance. Condition of repentance. Why do we call this condition as condition of repentance? First, let us make a quick revision. We are having 4 kinds of conditions. Zero condition, first condition, second condition and third condition. Condition zero is also called as factual condition. Condition first is also called real condition. Then second condition, unreal condition or hypothetical condition. And finally, condition number 3 is called condition of repentance. So condition of repentance, it is called so because in such type of conditional sentences, we get in one clause, we get the condition and in the second part we get repentance. यानी कोई एक action हुआ है जिसका बाद में हमको जाकर पछतावा हो रहा है, ठीक है? तो ऐसी condition को हम बोलते हैं condition number 3 और condition of repentance. Okay, condition of repentance and condition, unreal condition or hypothetical condition are also divided in 3 parts, are again divided in 3 parts. Okay, condition of action, condition of being and condition of possession. So all these parts we studied in our last session. So in today's session, we are going to study all these parts under condition of repentance. So first, condition of being. Condition of being. Condition of being, as I told you or mentioned you in my previous session, that when we are having a condition of being, being means hona. Koi hona, kuch hona. Okay, like I were a bird. Kaash ki main chidiya hoti. Theek hai? To usko hum kehte hain, wo koi bhi jo person hai, koi bhi jo object hai, humme usko kuch aur bana dena hai. Ab usme kya hota hai ki jab condition aisi hoti hai, हम कुछ भी ऐसे बनने की बात करते हैं जो कि कंप्लीटली क्या है, इम्पॉसिबल है, ठीक है? कंप्लीटली इम्पॉसिबल है, ठीक है? अगर मैं बोलती हूँ कि काश कि मैं एक चिड़िया होती, तो दैट इज इम्पॉसिबल. ओके, बट इफ आई विश टू से दैट इफ आई हैड बीन अ डॉक्टर, ठीक है, काश कि मैं एक डॉक्टर होती, सो आई एम अ ह्यूमन बींग, ठीक है, सो आई कैन बी, ठीक है? तो अब उसमें भी एक कंडीशन होती है कि जब आपका टाइम निकल चुका है या आपकी एज निकल चुकी है, तो उस समय वो कंडीशन पूरी तरह से इम्पॉसिबल हो जाती है. तो अब उसमें क्या होता है, जब कंडीशन पूरी तरह से इम्पॉसिबल होती है, तो उसमें हमें जो हैपिंग वर्ब होता है सब्जेक्ट के बाद, वो हमेशा वर्ब का ही यूज करना होता है, ठीक है? ये हमने इमेजिनेटिव सेंटेंसेस में और हाइपोथेटिकल सेंटेंस में पहले भी पढ़ा हुआ है, ठीक है ना? तो लेकिन अगर यही कंडीशन कुछ होने की, जो बीइंग की जो कंडीशन है, वो अगर कुछ ऐसी है कि कुछ जो चीज है वो हमारे हाथ में है, पॉसिबिलिटी है होने की, ठीक है, काश मैं डॉक्टर होता, काश मैं इंजीनियर होता, ठीक है? तो ऐसी कंडीशन में हमें सब्जेक्ट के बाद जो हेल्पिंग वर्ब यूज करनी होती है, वो होती है हमारी हैड बीन, ठीक है? Means in a condition impossible, you will use verb. But if there is a little bit possibility, then we will use had been. Okay. So, the condition that is completely impossible, that comes under condition number 2. That was hypothetical condition or real condition, jo humne last padha. And condition number 3 में आती है हमारी ऐसी पोजीशन, ऐसी विश जो कि कहीं ना कहीं थोड़ी सी पॉसिबल है, ठीक है? तो ऐसी कंडीशन में जो फ्रेमिंग होगी सेंटेंस की, वो कुछ इस तरह से होगी. कंडीशनल वर्ड्स, जो भी हमारे कंडीशनल वर्ड हैं, इफ, हैड और, ठीक है, जो भी है हमारे, उसका यूज करते हुए उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के साथ हमें हैड बीन का यूज करना है, ठीक है?
हमें हैड बीन का यूज करना है। आफ्टर दैट यानी कि हाइपोथेटिकल सेंटेंस के रूल है, इसी वजह से यहाँ पर लिखा है मीन्स कंडीशनल वर्ड पास्ट परफेक्ट एंड देन यू विल यूज फ्यूचर परफेक्ट। ओके, पास्ट परफेक्ट एंड फ्यूचर परफेक्ट, तो इस तरह से हमारा पेयर बनेगा जिसमें कि हमें हेल्पिंग वर्ब हैड बीन का यूज करना है जब कंडीशन ऑफ बीइंग आती है। ठीक है, कंडीशन ऑफ बीइंग आती है। इसके बाद फ्यूचर परफेक्ट में हमें दूसरी चीज क्या ध्यान रखनी है कि हमें विल हैव ना यूज करके वुड हैव का यूज करना है। ठीक है, क्योंकि एक बार सेंटेंस जब पास्ट में स्टार्ट हो गया है तो आगे कंटिन्यू पास्ट में चलेगा। ठीक है, तो विल हैव शैल हैव की बजाय हमें वुड हैव या शुड हैव का यूज करना है। ठीक है, यहाँ पर दो चीजें और हैं, ये है लेस पॉसिबल कंडीशन, यहाँ पर लेस पॉसिबल कंडीशन की बात हो रही है, और यहाँ पर जो रिजल्ट है वो या तो लेस पॉसिबल या पूरी तरीके से इम्पॉसिबल है। ठीक है, पूरी तरीके से इम्पॉसिबल है। ठीक है, ऐसी कंडीशन आती है। अब देखिए, अब इसे सेंटेंस से समझिए, इफ आई हैड बीन अ डॉक्टर, इफ आई हैड बीन अ डॉक्टर I would have saved him. If I had been a doctor, I would have saved him. ठीक है, अगर मैं डॉक्टर होता तो मैंने उसे बचा लिया होता। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हमारा कंडीशनल पार्ट है वो तो बात कर रहा है एक लेस पॉसिबल कंडीशन की, कि काश कि मैं कुछ होता। ठीक है, पूरी तरह से इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन इसका जो रिजल्ट का पार्ट है वो क्या बता रहा है, या तो वो कंडीशन इम्पॉसिबल होगी। अब तो क्या है कि जो पेशेंट है या कोई भी पर्सन है वो जा चुका है, उसकी डेथ हो चुकी है, तो हम उसे नहीं बचा सकते। ठीक है, तो जब कंडीशन है वो पूरी तरीके से इम्पॉसिबल होती है, तो ऐसी कंडीशन में हम पास परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट का यूज करते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हैड बीन जो है वो अपने आप में एक तरह से हेल्पिंग वर्ब भी होती है। ठीक है, और ये पास्ट परफेक्ट में भी बन गई है ना, ये पास्ट परफेक्ट भी हो गई अपने तरीके से। तो इफ आई हैड बीन अ डॉक्टर आई वुड हैव सेव्ड हिम। ठीक है, यदि मैं डॉक्टर होता तो मैं उसे इतनी कड़वी दवाई प्रेस्क्राइब नहीं करता। ठीक है, ये आ गया हमारा लेस पॉसिबल कंडीशन में। ठीक है, तो कहने का सेंस है, आपको अगर कंफ्यूजन हो रहा है ज्यादा तो बस एक ही चीज ध्यान रखें कि सबसे पहले आप सिर्फ इस स्ट्रक्चर को याद रखें, जो भी कंडीशनल वर्ड का यूज करते हुए पास्ट परफेक्ट प्लस कॉमा फ्यूचर परफेक्ट। ठीक है, ये जो हमें रूल है ये हमको माइंड में रखना है। ठीक है, हैड प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब, हैड प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब, अगर एक क्लॉज में हैड प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब आती है तो दूसरे क्लॉज में हमेशा वुड हैव या शुड हैव प्लस V3 का यूज करना है। ठीक है, तो आपके जो एरर्स होते हैं वो इस तरीके से ही आते हैं। ठीक है, अगर उन्होंने हैड बीन दिया है तो इसका मतलब दूसरे में वुड हैव का यूज होगा। ठीक है, इफ आई हैड बीन एट हिज प्लेस, If I had been at his place, I would have killed him. अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं तो उसे मार ही देता। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, हम रिप्लेस कर रहे हैं किसी दूसरे पर्सन से अपने आप को। ठीक है, तो ह्यूमन बीइंग है ना, उसकी बात हो रही है इस वजह से। नेक्स्ट वन, कंडीशन ऑफ पोसेशन, कंडीशन ऑफ पोसेशन। अब यहाँ पर कंडीशन ऑफ पोसेशन की ऐसी बात हो रही है जो कोई चीज हमारे पास होती जो उसे पाना पूरी तरीके से क्या है, इम्पॉसिबल है। ठीक है, कंडीशन अनरियल कंडीशन में हमने क्या पढ़ा था, या हाइपोथेटिकल कंडीशन में क्या पढ़ा था, कि कुछ पॉसिबिलिटी है वो चीज मिलने की। ठीक है, कुछ पॉसिबिलिटी है मिलने की। ठीक है, तो उस कंडीशन में हमने यूज किया था सब्जेक्ट प्लस हैड एंड ऑब्जेक्ट। ठीक है, इफ आई हैड योर कलर्स, आई हैड योर कलर्स, आई वुड
पेंट माई पेंटिंग्स, ठीक है। लेकिन तो उसमें क्या था कि सिर्फ वुड का यूज हुआ था, लेकिन यहाँ पर क्या है, कंडीशन इम्पॉसिबल आपको मिलेगी, कोई ऐसी चीज की इच्छा करना जो कि कंप्लीटली इम्पॉसिबल है, ठीक है। अगर सपोज अगर मेरे पास एक बहुत बड़ा राज्य होता तो मैं सबको खुश रखता, ठीक है। आप एक एग्जाम्पल लीजिए कि अगर अगर मेरे पास एक बहुत बड़ा साम्राज्य होता, ठीक है, अगर मेरे पास एक बहुत बड़ा विशाल साम्राज्य होता तो मैं सभी को खुश रखता, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में सेंटेंस की फ्रेमिंग कैसी होगी? सबसे पहले कंडीशनल वर्ब इफ, पास्ट परफेक्ट, इफ आई हैड, हाइपोथेटिकल सेंटेंस, ठीक है। आई हैड हैड, यहाँ पर यही ध्यान रखना है कि डबल हैड का यूज होगा। एक हैड हेल्पिंग वर्ब है और एक वर्ब जो है हमारी एक्शन वर्ब है। इफ आई हैड हैड अ वास्ट किंगडम, इफ आई हैड हैड अ वास्ट किंगडम, आई वुड हैव मेड एवरीवन हैप्पी। अगर मेरे पास एक बहुत बड़ा राज्य होता तो मैं सभी को खुश रखता, ठीक है। तो राज्य होना, अब इस टाइम तो इस तरीके की चीजें चलती नहीं है कि राज्य होना, अब हम किसी भी किंगडम के अकेले राज्य नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो मिनिस्टर्स का टाइम है हमारे इंडिया में, इस समय कोई किंग्स वगैरह का कोई टाइम नहीं है। तो इस वजह से क्या है, ये कंडीशन कैसी हुई, इम्पॉसिबल कंडीशन, ठीक है। अगर ठीक है, डिफरेंस समझिए ध्यान से, जब मैंने लास्ट सेशन में समझाया था कंडीशन ऑफ हाइपोथेटिकल कंडीशन में, जब हम मैंने आपको समझाया था कि कोई भी चीज की थोड़ी सी पॉसिबिलिटी होती है हमारे पास होने की, ठीक है। अगर मेरे पास तुम्हारे जैसा पेन होता तो मेरी राइटिंग भी बहुत अच्छी होती, ठीक है। ठीक है, अगर मैं लिखती हूँ, इफ आई हैड अ पेन लाइक योर्स, माई राइटिंग वुड ऑल्सो बी बेटर, ओके। तो अब पैन पाना ये कोई पूरी तरह से इम्पॉसिबल कंडीशन तो है नहीं, ठीक है, लेकिन राज्य को पाना पूरी तरह से इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो यानी कि हाइपोथेटिकल कंडीशन में, यानी कि अनरियल कंडीशन में, ये भी अनरियल भी कंडीशन होती है, हाइपोथेटिकल भी होती है, अनरियल तो खैर दोनों ही है, ठीक है। लेकिन ऐसी कंडीशन जिसमें कि जो चीज है अगर हमें दोबारा मिल सकती है, हमें किसी भी पॉसिबिलिटी में कहीं पर भी हमें मिल सकती है, तो ऐसी कंडीशन में तो हम किसका यूज करेंगे, सिर्फ हैड का यूज करेंगे, ठीक है। लेकिन कोई ऐसी चीज है जो कि हमें कभी मिल ही नहीं सकती, तो ऐसी कंडीशन में हम डबल हैड का यूज करेंगे। हमें बस इतना ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी का वही फ्यूचर परफेक्ट है, वुड हैव शुड हैव का यूज होगा, उसका ध्यान रखना है बस, ठीक है। हैड हैड आ गया है तो हमें ध्यान रखना है कि सिंगल हैड है, अगर सिंगल हैड है तो हम सिर्फ वुड का यूज करेंगे, अगर डबल हैड है तो हम किसका यूज करेंगे, वुड हैव का यूज करेंगे, ठीक है। आपका इसी तरह से आएगा ना, फिल द करेक्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब, जो हमारे इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं जिनको ट्रांसलेशन करने को आएगा हिंदी टू इंग्लिश, उनको ध्यान रखना है, ठीक है, उनको स्पेशल ध्यान रखना है इस चीज का, ठीक है। तो बहुत ये बस समझने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, अदरवाइज बहुत सिंपल सेंटेंस है। हमको क्या है, रिजल्ट और कंडीशनल पार्ट की हेल्पिंग वर्ब्स को कैच करते जाना है, ठीक है। लास्ट में मैं पूरा एक लिख भी दूंगी चार्ट में, तब आपको ध्यान रहेगा, ठीक है ना। इसके बाद आती है आपकी लास्ट कंडीशन, कंडीशन थर्ड का लास्ट पार्ट, कंडीशन ऑफ एक्शन। यहाँ पर तो सीधे सीधे कंडीशन ऑफ एक्शन हो गया, इसमें हम सीधे सीधे पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट वुड हैव शुड हैव का यूज करेंगे, ठीक है। सो इफ द डॉक्टर हैड अराइव्ड बाय टाइम, द पेशेंट वुड हैव सेव्ड
डॉक्टर जो है समय से नहीं पहुंच पाया, इसलिए पेशेंट की डेथ हो गई। अब जो पेशेंट है वो दोबारा कभी जिंदा नहीं हो सकता, यानी कंडीशन जब पूरी तरीके से हमारे हाथ से जा चुकी हो और हम सिर्फ रिपेंट फील कर रहे हो, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, पास्ट परफेक्ट एंड फ्यूचर परफेक्ट का रूल लगता है। ठीक है, हमें बस इतना ध्यान रखना है। ठीक है, कंडीशन भी आती है, इसके बाद पैसिव वॉइस कंडीशन भी आ जाती है। तो पैसिव वॉइस कंडीशन है तो अगर पास्ट परफेक्ट है, ठीक है, तो पास्ट परफेक्ट में हमें पता हैड बीन का यूज होता था, है ना। पैसिव वॉइस जब हम करते हैं तो हैज बीन, हैव बीन, है ना, हैज हैव के साथ हमेशा बीन का यूज होता है, इसी तरह से हैड के साथ बीन का यूज होता है, ठीक, इसी तरह से वुड हैव शुड हैव के साथ बीन का यूज होता है। ठीक है, तो अगर इसी सेंटेंस को हम पैसिव वॉइस में बनाएं, इफ द डॉक्टर हैड अराइव्ड बाय टाइम द पेशेंट वुड हैव बीन सेव्ड, इफ द डॉक्टर हैड अराइव्ड बाय द टाइम द पेशेंट वुड हैव बीन सेव्ड। ठीक है, अब हम चाहे तो ये फर्स्ट पार्ट जो है एक्टिव में बना सकते हैं, दूसरा पार्ट हम पैसिव में बना सकते हैं, हम चाहे तो दोनों ही पार्ट पैसिव वॉइस में भी बना सकते हैं। यही सेंटेंस ऐसे भी बन सकता है, इफ द डॉक्टर हैड बीन अराइव्ड, है ना, इफ द डॉक्टर हैड बीन अराइव्ड बाय टाइम द पेशेंट वुड हैव बीन सेव्ड। ठीक है, तो ये दोनों ही सेंटेंस करेक्ट हैं। ओके स्टूडेंट्स, दिस इज शॉर्ट एक्सरसाइज, ओनली 4 सेंटेंसेस आर हियर। यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट एंड ट्राई टू सॉल्व बाय योरसेल्फ फर्स्ट एंड देन रिटर्न एंड चेक योर आंसर्स। ओके, एंड आफ्टर दीज 4 सेंटेंसेस ट्राई टू डू द एक्सरसाइजेस फ्रॉम योर बुक ऑल्सो, सो दैट यू माइट बी क्लियर इन योर सेंटेंसेस एंड कॉन्सेप्ट। ओके, एक्सरसाइज करना जरूरी है, अगर एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो दिक्कत हो सकती है आपको समझने में। ठीक है, आई महाराणा प्रताप थॉट आई वुड हैव ऑलवेज kept it safe. If I dash Maharana Pratap thought, if I dash Maharana Pratap's sword, I would have always kept it safe. So, how you will recognize we are having would have and in bracket we are having have. Okay, so would have. If we are having would have, so what was the rule? What was the rule? Would have. फ्यूचर परफेक्ट वुड हैव कहाँ आता है? फ्यूचर परफेक्ट में आता है। ठीक है ना, तो वुड हैव जो जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो पहले आप हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करके देखें, ठीक है, उसके बाद इसको चेक करें। सो ऑब्वियसली बात है पास्ट पर, तो ऑब्वियसली बात है फ्यूचर परफेक्ट में आया है तो दूसरा सेंटेंस हमारा किसमें होगा? पास्ट परफेक्ट में होगा। ठीक है, और सेकंड थिंग क्या है, ये पोजीशन की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? पोजीशन की बात हो रही है, तो क्या यूज होगा? डबल हेड यूज होगा। इफ आई हैड हैड महाराणा प्रताप शॉट आई वुड हैव ऑलवेज केप्ट इट सेफ। ठीक है, इसे हम दो तरीके से समझ सकते हैं। नंबर वन, अगर पोजीशन की बात हो रही है, एक ऐसे पोजीशन की बात हो रही है जो कि पाना लगभग इम्पॉसिबल है, तो एक तो उस कंडीशन में हम डबल हेड का यूज करेंगे। ठीक है, दूसरा यहाँ पर पास्ट परफेक्ट का भी रूल अप्लाई हो रहा है, इफ आई हैड हैड। ठीक है, यहाँ पर हैड एक हो गया हेल्पिंग वर्ब, दूसरी हैड हो गई थर्ड फॉर्म ऑफ हैव, ठीक है, एक्शन वर्ब का। अगर मैं पायलट होता तो सभी यात्रियों को बचा लेता, इफ आई डैश पायलट आई वुड हैव सेव्ड ऑल द पैसेंजर भी। अब यहाँ पर वही है, लेस पॉसिबिलिटी है कि पायलट तो हम हो भी सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हैड बीन का यूज होगा, वर का यूज नहीं होगा। ठीक है, इफ आई हैड बीन अ पायलट आई वुड हैव सेव्ड ऑल द पैसेंजर्स। यदि बाज ने चिड़िया को नहीं मारा होता तो बिल्ली मार देती, तो ओवरऑल चिड़िया जो है मर चुकी है, यानी कि कंडीशन इम्पॉसिबल है। तो इफ द ईगल हैड नॉट किल्ड द बर्ड द कैट वुड हैव, कैसे हमने कैच किया? हैड किल्ड हैड प्लस V3, यानी कि पास्ट परफेक्ट टेंस है, तो इसका मतलब दूसरा सेंटेंस किस में जाएगा? फ्यूचर परफेक्ट में जाएगा। और फ्यूचर परफेक्ट में क्योंकि एक बार सेंटेंस पास्ट में स्टार्ट हो चुका है, तो यहाँ पर विल या शैल की बजाय वुड
should या should का use होगा, would have killed. If the pilot had been cautious, the plane dash crashed, not crashed. उसी तरह से had been से catch किया, ये क्या है, past perfect है, ठीक है, past perfect है, future perfect, the plane would not have been, यहाँ पर been आएगा, ठीक है, been crashed, passive voice है, ठीक है, प्लेन अपने आप तो क्रैश होगा ही नहीं ना किसी वजह से तो क्रैश होगा ना, तो ये चीज भी ध्यान रखनी है, ठीक है. अगर हमारे जो सेंटेंस में कोई भी एक्शन जो है उसमें रिस्पॉन्सिबल डायरेक्ट सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है, बल्कि कोई और रीजन है, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारा कंडीशनल सेंटेंस है वो भी पैसिव वॉइस में ही बनाया जाएगा, ठीक है. तो इफ द पायलट हैड बीन कॉशियस द प्लेन वुड नॉट हैव been crashed, okay. So these are the sentences of conditional sentences, ठीक है. इसके अलावा कुछ conditions ऐसी भी होती हैं जहाँ पर हम should या must का भी use करते हैं, ठीक है, जब conditions duty दिखाती हैं, कब जब condition responsibility दिखाती हैं, ठीक है, तो वहाँ पर कभी कभी उन condition में should, must वगैरह का भी use हो जाता है, okay. तो सेंटेंस को हमें ध्यान से समझना होता है, पढ़ना होता है, ठीक है. अदरवाइज बाकी ये चार मेन कंडीशंस हैं जो हमें माइंड में रखनी पड़ेंगी, ये सारे जो रूल्स हैं बस इनको हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि किस किस तरह से पेयर्स हैं. इन पेयर्स को आप ध्यान रखेंगे तो आपके सेंटेंसेस कभी भी गलत नहीं जाएंगे, ओके. सो दिस इज द एंड ऑफ द सेशन ऑफ कंडीशनल सेंटेंसेस. Meet you soon with another grammar video. Till then, goodbye, happy learning.